देश का सबसे बड़ा चिड़ियाघर बिहार में बनने वाला है। इस चिड़ियाघर का 1500 करोड़ की लागत से 289 एकड़ में निर्माण होगा। बिहार सरकार में पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के मंत्री डॉक्टर प्रेम कुमार ने कहा कि देश का सबसे बड़ा चिड़ियाघर रानीगंज वृक्ष वाटिका में बनेगा। इसके लिए नई दिल्ली स्थित केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण की टीम जल्द ही अररिया जाएगी। 289 एकड़ में बनने वाले इस चिड़ियाघर के निर्माण कार्य का शुभारंभ 2025-26 में किया जाएगा। उत्तर बिहार के इस इलाके में पर्यटन की अपार संभावनाएं हैं। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार पर्यटकों को पूरा बिहार दिखाने का मन बना रही है। ऐसे में हर इलाके में पर्यटन स्थल का विकास किया जा रहा है। पर्यटन स्थल बनेंगे तो रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे।